घुटनों से अगर आपके भी टक टक की आवाज आ रही है, जब भी आप कुछ भी हिल रहे हो तो आप में आवाज होती है, तो करना क्या है, 20-20 टाइम आपको करना है। बस कुछ नहीं, अपने पैर को थोड़ा टाइट अपनी तरफ खींचे, पंजों को अपनी तरफ खींच के रखें टाइटली, लूज नहीं छोड़ना है, टाइट ही अपनी तरफ खींच के रखें। विथ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1। ऐसे ही आपको 20-20 कर रहे हैं, 3 रिपीटेशन आपको एटलीस्ट करनी ही करनी है, अगर वाकई में चाहते हो। दूसरा, आपको ये पंजे साइड ले जाने, टाइटली खींच कर। नेक्स्ट वैसे ही साइड पंजे होने चाहिए। 1 3 4 5 6 7 8 9 and 10।